क्या आप जानते हैं कि समुद्र का पानी नीला क्यों दिखता है? आज हम जानेंगे एक मजेदार तथ्य। हमारे शरीर में ऐसा होता है कि जब हम छींकते हैं, हमारी आंखें अपने आप बंद हो जाती हैं। हाँ, ये सच है। और मजेदार बात यह है कि छींकने के दौरान हमारी छींक की रफ्तार 100 मील प्रति घंटे तक पहुंच सकती है। तो अगली बार जब आप छींकें तो ध्यान दें, ये एक छोटी सी रफ्तार रेस है जो आपकी नाक और मुंह में होती है। और हाँ, छींक को रोकने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि यह आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। अगर आप भी ऐसे मजेदार तथ्यों के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। मिलते हैं अगले मजेदार तथ्य के साथ।